Yesterday we were doing with the chemical properties of the non-metals. So today again we are proceeding towards the next property of the non-metal, that is the fifth property, reaction of non-metals with the hydrogen. कि जब भी non-metals hydrogen के साथ react करते हैं, they used to form the covalent hydrides. अब देखिए covalent hydrides means एक covalent bond formation होती है. ऐसे hydrides बनते हैं जिनमें covalent bond की formation होती है. And covalent bond is that bond which is formed by the sharing of the electrons between the two atoms. किन्हीं भी दो atoms के बीच में जब sharing of we can say electrons होती है, then this type of bond formation occurs. So let's see. Whenever the sulfur it react with hydrogen, क्योंकि हमने क्या देखना है कि non-metals की reaction देखनी है with the hydrogen. So here whenever the sulfur it react with hydrogen, it leads to the formation of hydrogen sulfide. It leads to the formation of hydrogen sulfide. It is H2S and after balancing the equation, 8 we will put here and 8 will be put here. Is it clear? Now let's see how does this covalent, ये जो bond है, this is or we can say this is a covalent hydride. ये जो hydrogen sulfide बना है, ये कहते हैं it is a covalent hydride. And after that they have taken whenever this nitrogen combined with hydrogen, whenever this nitrogen which is a non-metal, when it reacts with hydrogen, जब ये hydrogen के साथ react करता है, और temperature रहता है 723 to 773 Kelvin. Then the formation of nitrogen, we can say ammonia occurs, the formation of NH3, that is ammonia. So how does we can say this is a covalent hydride? Kis tarah se ye apne aap mein covalent hydride hai? These both are the covalent hydrides. How these are covalent hydrides? Now let's see. Let's take the example of firstly hydrogen sulfide. The atomic number of sulfur is 16. जब 16 का हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, तो it will become 2, 8 and 6. The electronic configuration of sulfur it will be 2, 8 and 6. तो outermost shell of the sulfur it has only 6 electrons. इसके पास 6 electrons हैं और अपने octet को complete करने के लिए इसके पास electrons होने चाहिए 8. जब 8 electrons इसके पास होने चाहिए, तो इसे चाहिए कितने? 2 electrons it needs. It needs 2 electrons. That's why what we can say अगर हम sulfur का electron dot structure ड्रॉ करते हैं तो सल्फर को जब हम इस तरह से लिखेंगे और 6 इलेक्ट्रॉन्स को इसकी आउटर मोस्ट साइड में हम दिखाएंगे इस तरह से. सपोज दिस आर द 6 इलेक्ट्रॉन्स व्हिच आर प्रेजेंट इन द आउटर मोस्ट शेल ऑफ द सल्फर. नाउ इट विल शेयर इट्स नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स विद हाइड्रोजन. ये हाइड्रोजन के साथ शेयर करेगा एक इलेक्ट्रॉन. हाइड्रोजन के पास कितना होता है? ओनली 1 इलेक्ट्रॉन. सपोज ऑन दिस साइड आल्सो हाइड्रोजन इज प्रेजेंट एंड इट इज हैविंग ओनली 1 इलेक्ट्रॉन. इसके पास सिर्फ 1 इलेक्ट्रॉन है. तो देखिए जब हाइड्रोजन अपना ऑक्टेट कंप्लीट करेगा, तो हाइड्रोजन का अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सिर्फ 1 ही है, तो यानी फर्स्ट के एल एम जो शेल्स होती हैं, तो फर्स्ट शेल में सिर्फ 1 इलेक्ट्रॉन है और ये ऑक्टेट कंप्लीट होने के लिए कितने चाहिए? इट नीड्स 2 इलेक्ट्रॉन्स. 2 इलेक्ट्रॉन्स को कंप्लीट करने के लिए सल्फर के एक इलेक्ट्रॉन को अपने साथ शेयर करेगा. इन दिस वे हाइड्रोजन की वैलेंसी सेटिस्फाई होती है. आफ्टर दैट दिस हाइड्रोजन विल कंप्लीट इट्स in this way. Iska octet is tarah se complete ho jayega. Is it clear? Now it's the turn of sulfur. Sulfur needs total 8 electrons. 6 iske khud ke hain aur 2 ye is tarah se hydrogen ke share karega. To ye jo bond formation hota hai ki sharing se apna kaam chala rahe hain, hydrogen sulfur ke saath se le raha hai aur sulfur jo hai wo hydrogen se le raha hai. Is it clear? Aur sharing karke ye aapas mein kaam chala rahe hain, to that type of sharing is called to be the covalent hydride. So ye jo hydrides bante hain, these are said to be the covalent hydride. Similarly, the nitrogen has the atomic number 7. जब 7 का हम electronic configuration करते हैं, तो क्या होगा? First shell में 2, then after that 5. 2, 5, it will be 7. तो outermost shell of the nitrogen has only 5 electrons. तो अगर हम इस तरह से nitrogen का divide, nitrogen, तो this is 2, 4 and 5. This is 2, 3, 4 and 5. 5 होते हैं उसके पास. Then what we have? Hydrogen. Hydrogen. तो here hydrogen 1. Then hydrogen 2 and then hydrogen it is 3. ये hydrogen के अपने electrons हैं. Is it clear? तो अब क्या होगा? जब ये अपने octet को पूरा करेगा, तो तीनों hydrogen के electrons को share करेगा. और hydrogen जब अपने octet को complete करेगा, तो ये इस तरह से इनको share करेगा. इधर से ये वाला hydrogen इस electron को share करेगा, ये वाला hydrogen इस वाले electron को share करेगा. So in this way, they all will satisfy their valences by sharing of the electrons and that is called to be the covalent hydrides. उसी को हम क्या कहते हैं? Covalent hydrides.
तो यहाँ पर ये देखिए हमारा कि जब भी सल्फर हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करेगा तो फॉर्मेशन विल बी हाइड्रोजन सल्फाइड एंड व्हेनेवर दिस नाइट्रोजन इट विल रिएक्ट विद हाइड्रोजन इट लीड्स टू द फॉर्मेशन ऑफ अमोनिया इट लीड्स टू द फॉर्मेशन ऑफ अमोनिया एंड व्हाट वी कैन से द हाइड्राइड्स दीज हाइड्राइड्स दे आर ऑफ कोवेलेंट इन द नेचर ये कोवेलेंट है नेचर में कोवेलेंट मीन्स दे आर फॉर्मड बाय द शेयरिंग ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स दे आर फॉर्मड बाय द शेयरिंग ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स Now after that the next property is the reaction of non-metals with the salt. कि जब salts के साथ कोई भी non-metal react करेगा तो क्या होगा? Displacement reaction will be occur. तो what is the displacement reaction? कि when a strong element क्या करता है displace करता है किसे low reactive element को जब एक strongly reactive element क्या करेगा displace करेगा किसे लो रिएक्टिव एलिमेंट को कम रिएक्टिव एलिमेंट को उसके सॉल्ट सॉल्यूशन से डिस्प्लेस कर देता है दैट टाइप ऑफ रिएक्शन इज सेड टू बी द डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन वहां पर अकर हो जाएगी इफ वी से देयर इज अ सोडियम ब्रोमाइड के साथ जब हम क्लोरीन को तो सोडियम ब्रोमाइड क्या है अपने आप में एक सॉल्ट है एंड हियर पोटेशियम आयोडाइड इट इज ऑल्सो अ सॉल्ट जब ये मेटल्स के साथ रिएक्ट करेंगे नॉन मेटल इज अ क्लोरीन जब भी नॉन मेटल यानी सॉल्ट के साथ रिएक्ट करते हैं तो नॉन मेटल इन्होंने लिया है क्लोरीन जब भी क्लोरीन के साथ रिएक्ट करेंगे तो क्या होगा इन द फर्स्ट केस व्हाट विल हैपन सोडियम एंड ब्रोमीन तो यहाँ पर कह रहा है कि विच वन इज मोर रिएक्टिव अगर क्लोरीन इज मोर रिएक्टिव और ब्रोमीन इज मोर रिएक्टिव तो कहते हैं क्लोरीन इज मोर रिएक्टिव तो क्लोरीन क्या करेगा ब्रोमीन की जगह ले लेगा अपने आप में और ब्रोमीन को क्या करेगा शिफ्ट कर देगा इज इट क्लियर उसके सॉल्ट सोल्यूशन से उसे शिफ्ट करेगा तो यहाँ पर क्या होगा फिर हमारे पास फॉर्मेशन किसकी हुई सोडियम अब किसके साथ जुड़ेगा क्लोरीन के साथ तो सोडियम क्लोराइड विल बी फॉर्म्ड एंड ब्रोमीन विल बी वी कैन से डिस्प्लेस्ड फ्रॉम इट्स सॉल्ट सॉल्यूशन उसके सॉल्ट सॉल्यूशन को ब्रोमीन को क्या कर दिया जाएगा डिस्प्लेस कर दिया जाएगा देन आफ्टर दैट देयर इज द पोटेशियम आयोडाइड दिस इज द सॉल्ट एंड दिस इज अ नॉन मेटल क्लोरीन अब क्लोरीन ज्यादा रिएक्टिव होता है आयोडीन ज्यादा रिएक्टिव होता है अकॉर्डिंग टू द रिएक्टिविटी सीरीज से हमें पता चलेगा कि क्लोरीन जो है इट इज मोर रिएक्टिव देन द आयोडीन तो आयोडीन विल बी डिस्प्लेस्ड फ्रॉम द सॉल्ट सॉल्यूशन एंड फॉर्मेशन ऑफ पोटेशियम क्लोराइड विल अकर एंड आयोडीन विल बी डिस्प्लेस्ड Is it clear? So in this way, the displacement reaction will occur whenever the non-metals they react with the different types of salts. After that, the seventh property is it is having oxidizing behavior. इनका जो behavior होता है वो oxidizing. These are oxidizing in the nature. Why? Because they have very strong tendency to gain the electrons. क्योंकि ये electrons को gain करने की इनके अंदर tendency होती है. तो जब ये गेन करते हैं तो क्या होता है जब ये किसी से इलेक्ट्रॉन्स लेते हैं तो क्या होगा नेगेटिव चार्ज अपीयर होगा मींस दे बिकम इलेक्ट्रोनेगेटिव इन द नेचर एंड दे हेल्प इन द ऑक्सीडेशन में हेल्प करेंगे और खुद से क्या हो जाएंगे रिड्यूस हो जाएंगे जब ये खुद से रिड्यूस हो जाते हैं सो व्हाट वी कैन से दीज आर हैविंग अ स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग बिहेवियर तो यहां तक थी बच्चे हमारी The chemical properties of the non-metals. Nextly, I will tell the types of bonds. अभी मैंने आपको बताया ना यहाँ पर कि covalent bond क्या होता है तो इसी तरह से bond क्या होता है और bond के कितने type होते हैं वो मैं अभी आपको पढ़ाऊंगी कि bond क्या होता है bond के दो type होते हैं covalent होता है ionic होता है covalent कैसे बनता है ionic कैसे बनता है So let's see the next topic. Now let's start. What is a bond? कि bond अपने आप में क्या होता है? It is a force which had a number of atoms together within a compound. कहते हैं ये वो force है जो compound के अंदर बहुत सारे atoms को एक साथ hold करके रखता है या किसी भी एक molecule के अंदर बहुत सारे atoms को एक साथ hold करके रखता है. तो the force which hold a number of atoms in a molecule or in a compound as together. कि उनको एक साथ hold करके जो force रखता है, that force is said to be a bond. अब हमारे साथ साथ एक क्वेश्चन अरेज होता है कि व्हाई द बोन फॉर्मेशन अकर्स ओनली टू गेन द स्टेबिलिटी ओनली टू मेक स्टेबल द आउटर मोस्ट वी कैन से ऑक्टेट कि आउटर मोस्ट जो ऑक्टेट होता है किसी भी एटम का उसे स्टेबल करने के लिए या उसे उसमें अपने आप में स्टेबिलिटी गेन करने के लिए किसकी जरूरत होती है बोन फॉर्मेशन की जरूरत होती है तो देयर आर बेसिकली टू टाइप्स ऑफ बोन्स वन आर द आयनिक बोन्स अनदर वन आर द कोवेलेंट बोन्स एक आयनिक बोन्स होते हैं और दूसरे हमारे पास कोवेलेंट बोन्स होते हैं जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था कि आयनिक बोन्स आर दोस बोन्स विच आर फॉर्म्ड बाय द ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स टोटल ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स टेक्स प्लेस बट इन केस ऑफ कोवेलेंट बोन्ड ओनली द शेयरिंग ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स टेक्स प्लेस टोटल ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन्स का नहीं होता है यहाँ क्या करता है या तो कोई टोटली डोनेट कर देता है या तो कोई टोटली गेन कर लेता है कि एक गेन करेगा एक डोनेट करेगा
तो वो कैसा बॉन्ड होगा, दैट विल बी आयनिक बॉन्ड। बट जहां पर सिर्फ शेयरिंग होगी, कंप्लीटली कोई किसी को नहीं देगा, सिर्फ शेयरिंग करेंगे एक दूसरे के साथ, दैट इज सेट टू बी द कोवेलेंट बॉन्ड। इज दैट क्लियर? सो लेट्स टेक द एग्जांपल फर्स्ट, दैट इज NaCl, सोडियम क्लोराइड। देखिए, एटॉमिक नंबर ऑफ सोडियम इट इज 11 एंड एटॉमिक नंबर ऑफ क्लोरीन इट इज 17। जब हम इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन करते हैं तो वो किस तरह से होगा, सोडियम के लिए 11 2 8 1 2 8, इट इज 10 एंड प्लस 1 इट विल बी 11 एंड फॉर क्लोरीन इट विल बी 2 8 एंड 7। तो देखिए यहाँ आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, ओनली 1 एंड यहाँ आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, 7। तो इसके पास इसको 7 लेना इजी है या देना इजी है, तो इसको 7 लेना इजी है या एक देना इजी है, तो ये क्या करेगा, एक को डोनेट कर देगा। और यहाँ 7 देना टिपिकल है, बेटर ये क्या होगा इसके लिए कि ये एक ले ले, तो इसलिए क्या करेगा कि क्लोरीन क्या करता है, क्लोरीन अपने 7 को रखता है, क्लोरीन एज इट इज अपने 7 को रखता है एंड आफ्टर दैट व्हाट वी कैन से, दिस वन इलेक्ट्रॉन इट विल बी डोनेटेड टू द क्लोरीन। ये अपने इस इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, क्लोरीन को डोनेट करेगा। तो देखिए यहाँ इसकी आउटर मोशन, ये होता है हमारा इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर ऑफ एनी एटम या एनी एलिमेंट। अगर हम सोडियम का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर जब दिखाते हैं तो सिर्फ आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन हमें दिखाने होते हैं। तो आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, ओनली 1, तो ये हम यहाँ पर स्टार से दिखा रहे हैं। आफ्टर दैट क्लोरीन में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, 7 है आउटर मोस्ट शेल में, तो 7 इलेक्ट्रॉन्स हम क्लोरीन के, तो दिस इज कॉल्ड टू बी द इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर और लेविस डॉट स्ट्रक्चर, इसी को हम लेविस डॉट स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। इज दैट क्लियर? तो देखिए अब ये क्या करेगा कि सोडियम के पास 1 है और क्लोरीन के पास 7 है। अब यहाँ इसे ऑक्टेट पूरा करने के लिए कितने चाहिए, 8, और यहाँ भी कितने चाहिए, 8 8, तो इसकी इस वाली शेल में है, तो बेटर है ये एक को डोनेट कर दे। किसको डोनेट कर रहा है, क्लोरीन को डोनेट कर रहा है। तो क्लोरीन जब अपना 8 का ऑक्टेट बनाएगा तो यहाँ पर ये बॉन्ड फॉर्मेशन इनकी हो जाएगी एंड दिस इज, ये जो यहाँ पर बॉन्ड बनेगा, दिस बॉन्ड इज सेड टू बी द आयनिक बॉन्ड, क्योंकि ये क्या हो रहा है, टोटल ट्रांसफर होता है इलेक्ट्रॉन्स, यानी सोडियम पे पॉजिटिव चार्ज अपीयर हो जाएगा, सिंगल पॉजिटिव, क्यों, क्योंकि एक डोनेट कर रहा है, और क्लोरीन पे सिंगल नेगेटिव आ जाएगा, क्यों, क्योंकि ये एक इलेक्ट्रॉन को गेन कर रहा है। सिमिलरली इन केस ऑफ लिथियम फ्लोराइड, द एटॉमिक नंबर ऑफ लिथियम इज 3 एंड फ्लोरीन इट इज 9। जब हम इनकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन लिखते हैं तो इट विल बी 2 एंड 1 2 1, तो यहाँ पर आउटर मोस्ट शेल में कितने आए, ओनली 1, और यहाँ पर, तो इस 1 को हम इस तरह से दिखा देते हैं, और फ्लोरीन के पास कितने हैं, 7, तो दिस विल बी 2 4 6 एंड 7। तो देखिए यहाँ 1 है और यहाँ 7 है, वही कंडीशन फिर से राइज हुई, तो फ्लोरीन क्या करेगा, इसके 7, इसके 1 को ले लेगा, तो फ्लोरीन विल बिकम सिंगल नेगेटिव एंड लिथियम विल बिकम सिंगल पॉजिटिव। सो दिस टाइप ऑफ बॉन्ड फॉर्मेशन, ये जो बॉन्ड फॉर्मेशन हुई है, दिस इज सेड टू बी द आयनिक बॉन्ड। Then the next is the covalent bond. Covalent bond which are formed by the sharing of the electrons, जो electrons की sharing से होते हैं, तो देखिए first in case of magnesium chloride, MgCl2, magnesium chloride, what we can say कि magnesium एक है और साथ में 2 chlorine इसके साथ attach है, इसका meaning ये होता है, is it clear? तो देखिए कैसे कि मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर होता है 12 और क्लोरीन का होता है 17। जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन करेंगे तो 12 इट विल बी 2 8 एंड 2 एंड हियर इट विल बी 2 8 एंड 7। तो देखिए यहाँ पर 2 क्लोरीन है और यहाँ पर आउटर मोस्ट शेल में मैग्नीशियम के कितने हैं, ओनली 2 इलेक्ट्रॉन्स, तो ये 2 हमने इस तरह से दिखा दिए, इज इट क्लियर? अब क्लोरीन के पास अपने 7 होते हैं, तो क्लोरीन कितने हैं, लेकिन 2 छोड़ने हैं क्लोरीन हमने, क्योंकि Cl2 लिखा हुआ है, तो यहाँ पर क्या है, दिस इज, वी कैन से दीज आर द 7 इलेक्ट्रॉन्स ऑफ क्लोरीन एंड दीज आर द 7 इलेक्ट्रॉन्स ऑफ दिस वन क्लोरीन। तो इस क्लोरीन को अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए क्या करेगा, ये वाला जो क्लोरीन है ये इनको शेयर करेगा और ये वाला जो क्लोरीन है ये इस इलेक्ट्रॉन को शेयर करेगा और ये अपने आप में क्या हो जाएगा, दिस विल बी फॉर्म्ड एज द कोवेलेंट बॉन्ड। क्योंकि यहाँ पर क्या हो रही है, सिर्फ शेयरिंग हो रही है, मैग्नीशियम अपने इलेक्ट्रॉन्स को टोटली डोनेट नहीं कर रहा है इन इलेक्ट्रॉन्स को, इज दैट क्लियर? आखिर यार देयर इज कैल्शियम ऑक्साइड। अगर कैल्शियम ऑक्साइड के बारे में हम स्टडी करते हैं तो एटॉमिक नंबर ऑफ कैल्शियम इट इज 20 2 8 8 एंड 2 विल बी द इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन। तो कैल्शियम के पास क्या है, आउटर मोस्ट शेल में 2 इलेक्ट्रॉन्स है और ऑक्सीजन की अगर हम बात करते हैं, क्योंकि कैल्शियम ऑक्साइड है, तो ऑक्सीजन की जब हम बात करेंगे तो यहाँ पर क्या है, इट इज 2 एंड 6, तो 6 यहाँ पर है, तो देखिए यहाँ पर इसके ये 6 इलेक्ट्रॉन्स है, सॉरी ओनली सिंगल ऑक्सीजन इज देयर, सिंगल ही ऑक्सीजन है इसके पास, तो देखिए यहाँ पर ही हम दिखाते हैं, दीज आर द 6 इलेक्ट्रॉन्स। तो यहाँ पर क्या कहते हैं,
क्योंकि कैल्शियम भी सिंगल है और ऑक्सीजन भी सिंगल है। ऑक्सीजन के पास कितने हैं? 6 हैं आउटर मोशन में। जब इसके पास 6 हैं तो ये क्या करेगा कि कैल्शियम अपने 6 पूरे करने के लिए ऑक्सीजन को अपने साथ ऐसे शेयर कर लेता है, और ये जब अपने शेयर करेगा तो ये इस तरह से इसके इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर लेगा। इज इट क्लियर? तो यहाँ क्या हो रही है, ओनली द शेयरिंग ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स इज टेकिंग प्लेस, सिर्फ शेयरिंग हो रही है इलेक्ट्रॉन्स की। इज इट क्लियर? सो दिस टाइप ऑफ बॉन्ड इज सेड टू बी द कोवेलेंट बॉन्ड्स। तो ये बॉन्ड्स आपको पता होना चाहिए बेटे। तो इसी तरह से कोई भी कोवेलेंट या आयनिक बॉन्ड स्ट्रक्चर या इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर और लिवाइस डॉट स्ट्रक्चर ऑफ द एलिमेंट इज टू बी आस्क्ड इन द एग्जाम। सो यू हैव टू बी वेरी मच केयरफुल। थैंक यू एंड हैव अ नाइस।